गाइस। सो गाइस टाटा यहाँ पे अरे यार भाई एम बहुत आसान है, तो छोटे छोटे बच्चे भी बच्चे मारते हैं भाई, लेकिन 2 GB रैम। भाई अगर इस बंदे ने नो इंटरनेट का प्रयोग किया भाई, पिछली वाली वीडियो हमारी बर्बाद हो चुकी है। ओ भाई अंडा अबे भाई फील्ड है। अबे भाई मूवमेंट नहीं कर पाई। भाई वन टेप वाला वन टेप। भाई ओ भाई दो स्नाइपर मजा आ जाएगा। ओ भाई यार, भाई यहाँ पे मैं ये हमारे एक कैरेक्टर स्नाइपर से मारने पे भी हमें एचपी दे रहा है। भाई वेस्ट नहीं है हमारे पास। भाई कमाल कैरेक्टर है, अगर आपको इसके बारे में जानना है तो बताना तो पड़ेगा। भाई बहुत बता दिया। तो नीचे से आ रहा है उधर से भाई। मजा आ गया भाई, इससे डेजर्ट करेंगे। हाँ भाई डेजर्ट में भाई बहुत मजा आता है। भाई पर चढ़े मत रहना, अगर भाई चढ़े रहोगे तो भाई डैमेज बहुत कर देते हैं। भाई लोवेस्ट ग्राफिक पर देखेंगे वन टैप कैसे लगेंगे यार। भाई अगर भाई क्या आपको लगता है कि आपके एसएमजी वेपन या शॉटगन या फिर M1014 कुछ ज़्यादा एक्यूरेसी खाती है और कुछ ज़्यादा रिकॉइल करती है, तो भाई मुझे कमेंट में बताना। मैं इस एरर को बिल्कुल भी भाई बहुत आसानी से इस एरर को ठीक कर सकते हो। बस भाई आपको करना है एक कमेंट इसके लिए, भाई आप बहुत आसानी से इस चीज़ को ठीक कर सकते हो। भाई मैंने किया था। बस काला रखा है भाई, अच्छा नहीं इसमें ब्रेक की बात। यहाँ पे कैसे भी इन्होंने राउंड को खत्म किया है भाई, पर मैं कोशिश करूंगा कि भाई अगर आपको ईगल करना है उस बंदे शॉट मारना है तो आपको
ये क्या हो रहा है? इंटरनेट इसका सही नहीं। अरे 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 मतलब भाई एम तो असिस्ट करो। भाई ये गोली से फिर वो देखो उधर आ गया। डराने के लिए ही थी। अरे भैया हैकर बहुत डैमेज कर रहे हैं। अरे भैया अरे भाई भाई मतलब हैकर की तरीके से खेला। भाई नो इंटरनेट पे यार इसने मुझे बहुत हाई डैमेज कर दिया। यहाँ पे भाई अगर समझिए अपन हो तो आप बहुत आसानी से वन टैप यार कोई भी गाना। हाँ भाई वन टैप यहाँ पे ग्राउंड आप भूल के ग्राउंड पे एसएमजी वेपन से बनता है। हाँ समझिए हाँ डायरेक्ट यहाँ पे अगर मैक्स 7 भाई ये गया हमने। भाई ये ट्रिक आप देखना बहुत अच्छी ट्रिक है। अब भाई यहाँ पे आएगा मजा में आप हैकर वाला गेम प्ले करेंगे। एसपी भाई एसपी समझो एसपी समझो। अरे भाई 2 बार वुकोंग भी यूज ले ले वुकोंग भी नहीं छोड़ा। 2 बार नहीं भाई वो पिछले राउंड में क्या होगा भूल गया सही। अब भाई मेरा भाई दिमाग गर्म हो चुका है। अरे यार हम भी बढ़ाए थे। ओ भाई यार बहुत बड़ा है एसपी भाई कहाँ के एसपी खा के आया वो रहा। अरे भाई यार अरे चलो यार पैक चुप भाई करेंगे। चुप चुप चुप। ये